नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BR के इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल में। तो आज का वीडियो है दोस्तों NX ऑडियो का XD400। इस एम्पलीफायर की रिपेयरिंग पर है आज का वीडियो। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये एम्पलीफायर है जो अभी फ़िलहाल है डेड कंडीशन है, ठीक है। और अभी इसमें लाइट वगैरह कुछ नहीं आ रही, इसके अंदर कोई भी इंडिकेटर ऑन नहीं हो रहा, शो नहीं हो रहा। तो इस एम्पलीफायर को करेंगे रिपेयरिंग, तो बने रहे वीडियो में। तो सबसे पहले इस एम्पलीफायर को ओपन कर लेते हैं। तो ये हमने जो इसका कवर है जो ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले जो है इस एम्पलीफायर का मुआयना कर लेते हैं कि कौन से कोई मॉड्यूल में प्रॉब्लम है या फिर कहाँ है। तो अभी देखें इसके अंदर, ये देखें दो NTC हैं जो फटे हुए हैं। ये देखें 4 NTC लगे हैं इसके अंदर और इनकी वैल्यू देख सकते हैं 10D20 है। तो ये NTC फटे हुए हैं। तो एक तो रीज़न ये हो गया इसमें सप्लाई नहीं आने का, ठीक है। और एक बार देख लेते हैं मॉड्यूल की तरफ कि मॉड्यूल में कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ जला हुआ दिखे। तो एम्पलीफायर में सबसे पहला काम यही रहता है कि जितने भी सर्किट लगे हैं सभी को एक बार मुआयना करना ज़रूरी होता है सभी का, कि कहीं कुछ पार्ट्स दिखे जला हुआ। तो यहाँ देखें ये है कैपेसिटर लगा हुआ है कि ये जला हुआ है। और ये देख सकते हैं ये फटा हुआ है कैपेसिटर ऊपर से। तो इसमें एक ये कैपेसिटर जला हुआ है। और यहाँ देखें तो ये रेड कलर के जो लगे हैं यहाँ पर, ये कंपनी के पहले से लगे हुए हैं। तो यहाँ 10,000 दिखें लिखा हुआ है, 10,000 UF 63 वोल्ट है, ठीक है। और बाद में लगाया गया है इसमें 15,000 ये 63 वोल्ट का, ठीक है। चल जाता है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट है। कम नहीं होना चाहिए UF है जो, ज़्यादा लगा सकते हो आप। तो और देख लेते हैं एक नंबर मॉड्यूल में मुआयना और कर लेते हैं कि इसमें कुछ फॉल्ट हो, ताकि ये कंफर्म हो जाए कि ये सप्लाई जो इसकी जली है ये किस वजह से ख़राब हुई है सप्लाई इसकी। तो ये एक नंबर मॉड्यूल है इसका। तो यहाँ देखिए ये ट्रांजिस्टर लगे हैं और ये है इसका डायोड F30U20। और देखें इसके अंदर तो ठीक ठाक ही लग रहा है, देखने में कुछ जला हुआ नहीं है, सिर्फ ये सप्लाई का फॉल्ट ही है लगभग, ठीक है। तो ये इसमें कंफर्म है कि ये कैपेसिटर है ख़राब है जो इसको चेंज करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमने ये पावर सेक्शन की दोनों वायर निकाल ली है ट्रांसफार्मर वाली, ठीक है। तो इसको सर्किट को अपने खोल लेते हैं और देखते हैं इसमें एक कैपेसिटर है जो बाहर निकाल के चेंज करते हैं इसको। तो वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें, लाइक कर ही दो वैसे। तो ये दो कैपेसिटर हैं इसमें जो लगाए गए हैं, दोनों कैपेसिटर। तो कस्टमर ने बोला है कि इसमें फॉल्ट हो गया था, उस वजह से हैं जो कैपेसिटर हमने किसी से लगवाए थे और उन्होंने कैपेसिटर डाल के दे दिए। उसके बाद जो है 1 मिनट भी नहीं चला, जैसे ही ऑन किया, ऑन करते ही है जो फिर से ये ब्लास्ट हो गया कैपेसिटर। तो हम निकालेंगे इस कैपेसिटर को और उसके बाद जो है चेक करेंगे इनको जो इसके अंदर लगे हैं ब्रिज रेक्टिफायर। तो आप कैपेसिटर जब भी ये चेंज करें तो सबसे पहले जो है ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करना ज़रूरी होता है, ठीक है। क्योंकि ट्रांसफार्मर से जो AC वोल्ट आता है, अगर ब्रिज रेक्टिफायर ख़राब होता है तो कैपेसिटर को जो है AC वोल्ट मिलते हैं और AC वोल्ट से जो है ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो ये हमने है जो निकाल लिया है, ये देखें ख़राब हो गया। तो ये वैसे तो नया ही लगाया गया था और ये नया ख़राब हो चुका है। ये देखिए 15,000 इसमें लगाया है और पहले से लगा था जो 10,000 लगा था, ठीक है। 10,000 63 वोल्ट लगा था। अभी जो लगाया है उन्होंने 15,000 लगाया है 63 वोल्ट का, ठीक है। तो हम भी इसके अंदर 15,000 ही लगाएंगे, वैसे 10,000 MF का हमारे पास है नहीं, ठीक है। तो ये है हमारे पास सेम ही है 15,000 UF और 63 वोल्ट, ठीक है। तो इसको ही लगाएंगे।
तो एम्पलीफायर में दोस्तों जब भी ये ऐसी प्रॉब्लम आती है, ये कैपेसिटर ख़राब होने की एक वजह होती है। तो वजह दोस्तों इसकी कैपेसिटर फटने की 2-3 होती है। वैसे देखा जाए तो एक तो मेन सप्लाई है, जो अगर वोल्टेज ज़्यादा आते हैं इसके अंदर, अगर वोल्टेज ज़्यादा आते हैं तब भी ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है, ये कैपेसिटर ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। और या फिर एक कंडीशन होती है कि अगर आप इसके वोल्टेज कम वोल्टेज का लगाते हैं, जैसे इसमें 63 वोल्ट का लगा है और आप 50 वोल्ट का लगा रहे हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी ये फट सकता है। और या फिर एक ये जो लगे हैं इसके अंदर ब्रिज रेक्टिफायर, तो ब्रिज रेक्टिफायर के ख़राब होने पर भी है जो कैपेसिटर ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमने इसके अंदर ये एक कैपेसिटर है जो ख़राब था, जो हमने इसके अंदर लगा दिया, ठीक है। और अभी चेक करेंगे इसके अंदर अपने ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करेंगे। तो ट्रांसफार्मर की सप्लाई है दोस्तों 50-0-50 है, ठीक है। और ये ग्राउंड है इसकी जो हमने निकाल रखी है। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे इसके ब्रिज रेक्टिफायर को। तो ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करना ज़रूरी है। तो उससे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, इस सर्किट में जो लगे हैं कैपेसिटर उनको डिस्चार्ज करना ज़रूरी रहता है कि आपने अगर सेट को ऑन किया हो तो इसमें कैपेसिटर में वोल्टेज हो सकते हैं, उसकी वजह से है जो आपका मल्टीमीटर ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो हम चेक करते हैं सबसे पहले इसके ब्रिज रेक्टिफायर को। तो हमने ये दोनों ही ब्रिज रेक्टिफायर हैं जो चेक कर लेने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इस ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को हमने कर लिया है बजर मोड पे और अभी चेक करते हैं। तो देखें इसके अंदर सही है या नहीं है। तो यहाँ देखें एक वैल्यू आ रही है और यहाँ देखें तो यहाँ शॉर्ट बता रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ शॉर्ट बता रहा है और दूसरी पिन पे देखें अपने, तो यहाँ पर भी ये शॉर्ट बता रहा है। तो ये एम्पलीफायर के अंदर देख सकते हैं ये जो ब्रिज है ये शॉर्ट बता रहा है। ये फर्स्ट वाली लेग को सेकंड से चेक करते हैं तो शॉर्ट नहीं है, बट ये 2 नंबर 3 नंबर और 4 नंबर पिन जो है इसकी, ये देख सकते हैं तीनों पिनें ही आपस में इसकी शॉर्ट है, ठीक है। तो इसको अपने बाहर निकाल के चेक करेंगे। कई बार होता है कि कैपेसिटर के अंदर जो वोल्टेज होते हैं नॉर्मल अगर वोल्टेज होंगे तब भी ये जो है शॉर्ट ही बताएगा, क्योंकि मल्टीमीटर उसको अरेंज नहीं कर पाता, ठीक है। तो हम इसको बाहर निकाल के चेक करेंगे। वैसे इसके अंदर कोई वोल्टेज नहीं है कैपेसिटर के अंदर, तो इसको एक बार निकाल लेते हैं अपने बाहर और फिर इसको चेक करते हैं कि ये ब्रिज रेक्टिफायर सही है या फिर ख़राब है, ठीक है। तो बने रहे वीडियो में। और दोस्तों अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोज़ हैं जो आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये हमने निकाल लिया है इस ब्रिज रेक्टिफायर को बाहर, देख सकते हैं। और इसका नंबर मैं दिखा देता हूँ कि इसमें कौन सा ब्रिज रेक्टिफायर लगता है। तो देखें इस पे नंबर है 1508 है शायद इसमें। तो ये देखिए ये है 1508 लगा हुआ, ठीक है। तो ये 1508 है, इस पे लिखा हुआ है 15 एम्पेयर। तो ये 1508 का मतलब हो गया ये 15 एम्पेयर का है, ठीक है, 800 वोल्ट तक। तो इसमें 1506 भी लगा सकते हैं, 1508 भी लगा सकते हैं, 1510 भी लगा सकते हैं आप, ठीक है। तो ये 15 जो पहले इस पे लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये 15 एम्पेयर का है, ठीक है। तो अभी इसको चेक करते हैं। तो देखें इसमें फर्स्ट और सेकंड में कोई शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा, अभी ये सेकंड और थर्ड में शॉर्ट दिखा रहा है और थर्ड और फोर्थ के अंदर शॉर्ट दिखाएगा। तो अभी चेक कर लेते हैं अपने इसमें जो इसमें कमी है वो पता लग जाएगी हमें, ठीक है। तो ये देखें यहाँ पर और चेक कर लेते हैं अपने इन दोनों पिनों पर। तो 3 पिनें थी इसकी शॉर्ट दिखा रहा था सर्किट के अंदर, 1508 है, ठीक है। तो अभी चेक करते हैं इसकी, यहाँ देखें ये भी शॉर्ट दिखा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये इसकी एक पिन को छोड़ के बाकी तीनों पिनें आपस में शॉर्ट है, ये शॉर्ट हो रखी हैं इसकी। ये देखिए फर्स्ट और सेकंड यहाँ से इधर देखें तो शॉर्ट है, ठीक है। तो ये 3 पिनें हैं आपस में शॉर्ट है इसकी, तो ये ख़राब है। तो यहाँ देखें हमने जो इसमें 2 एनटीसी ख़राब थे उनको निकाल के चेंज कर दिया है, ठीक है। देख सकते हैं इसमें एनटीसी जो ये थे ख़राब वाले, ये देख सकते हैं इसमें एनटीसी लगे थे
10D20। ठीक है, तो ये दोनों ही ख़राब थे, हमने इनको चेंज कर दिया है। ठीक है, और अभी है जो हमने ये लगाए हैं, देख सकते हैं, मैं दिखा रहा हूँ कौन सा, ये 10D20 है। तो ये हमने इसके अंदर दोनों ही लगा दिए थे। और ब्रिज रेक्टिफायर है जो हमने 1508 का ही लगाया है इसके अंदर, 15 एम्पेयर जो पहले से ही लगा हुआ था। ठीक है, तो हमने ये 15 एम्पेयर का ही लगाया है। ठीक है, आप ये वाला हमने चेक कर लिया था, ये वाला सही था, और ये हमने नया लगा दिया इसके अंदर। ठीक है, तो दोनों ब्रिज रेक्टिफायर है जो हमने चेक कर लिए थे। ठीक है, ओके है। और अभी कर देते हैं इसकी सोल्डरिंग, और उसके बाद जो है चेक करेंगे इसके अंदर वोल्टेज सही से आ रहे कि नहीं आ रहे। तो बने रहे वीडियो के अंदर। और अभी जो है इसकी सोल्डरिंग कर लेते हैं। ठीक है, तो हीट सिंक पेस्ट हमने इस पर लगा दिया था रेक्टिफायर पे, ये ज़रूरी है, कंपलसरी है। तो दोस्तों हमने इस पर सोल्डरिंग कर दी थी ब्रिज रेक्टिफायर की, और अभी हमने ये दोनों जैक लगा दिए हैं ट्रांसफार्मर के AC वोल्ट सप्लाई वाले। ठीक है, तो अभी करते हैं एम्पलीफायर को ऑन और देखते हैं कि इसके अंदर सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही और कितनी आ रही है। तो हम चेक करेंगे सप्लाई मॉड्यूल पर। तो ये करते हैं, एम्पलीफायर को ऑन कर लेते हैं और देखते हैं इसमें। तो ये ऑन हो चुका है, और अभी देखते हैं एक्टिव होता है कि नहीं। ठीक है, ये ब्लू लाइट इसकी जल गई, ये हो गया है एक्टिव। ठीक है, प्रोटेक्शन नहीं है इसके अंदर, मतलब मॉड्यूल है जो ओके होना चाहिए। बाकी है, अभी चेक करेंगे, अभी देख लेते हैं किसमें कितना वोल्टेज आ रहा है। तो एक प्रोब को हमने कर रखा है मल्टीमीटर की ग्राउंड, और देखें वोल्टेज कलेक्टर पर, तो यहाँ नहीं शो कर रहा। तो दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज शो नहीं कर रहा, मतलब ये जो मल्टीमीटर की ग्राउंड है हमने कर रखी है, ये बॉडी से नहीं करनी थी। इसको हम करते हैं स्पीकर ग्राउंड से कनेक्ट। तो किसी एम्पलीफायर में दोस्तों इसकी बॉडी ग्राउंड होती है और किसी में नहीं होती है। तो मेन स्पीकर का टर्मिनल ही सही रहता है, क्योंकि इसमें ग्राउंड होता ही होता है सब में। ठीक है, तो अभी देखते हैं वोल्टेज। तो हमने माइनस टर्मिनल से ग्राउंड कर लिया है। अभी वोल्टेज देखें, इसके अंदर 50 वोल्टेज के आसपास आ रहे हैं, माइनस के 54-53। ठीक है, और वाइसिंग में आ रहा है 4-5, और इधर देखें तो इधर भी 4-5 आ रहा है। ठीक है, ये नहीं आने चाहिए थे। तो ये वोल्टेज आ रहे हैं ईमीटर और बेस पर। ठीक है, 0.4 आ रहा है लगभग। तो इसका रीज़न मैं बता देता हूँ कि इसके मॉड्यूल के जो हमने 2 जैक निकाले थे, जो इसके पावर सेक्शन में लगे हैं, यहाँ पर ये देख सकते हैं। ये देखें, ये IF बोर्ड की सप्लाई में भी जो जैक लगा था, इसके भी कनेक्शन हमने निकाल दिए थे। इस पावर बोर्ड के अंदर जो जैक थे वो निकाल दिए थे। तो ये जैक जो हम लगा लेते हैं, तो ये जैक लगाने के बाद जो है सप्लाई चेक करेंगे इसके अंदर कि ईमीटर और बेस पर जो है वोल्टेज नहीं आने चाहिए थे, जो आ रहे थे। तो जितना ज़रूरत है उतना ही चाहिए हमें वोल्टेज इस पर। तो ये जैक जो है हमने बारी बारी से लगा लिए हैं। ठीक है, तीनों जैक जो हमने निकाले थे इसके पावर बोर्ड से, ये लगा दिए हैं। और अभी फिर से इसको ऑन करते हैं। अभी फिर से इसको चेक करते हैं, देखें इसके अंदर वोल्टेज कितने आ रहे हैं। तो अभी ठीक है। तो अभी देखें इसमें वोल्टेज, तो यहाँ देखें ईमीटर, ये है कलेक्टर, इसका कलेक्टर पे वोल्टेज। ठीक है, और यहाँ पर ईमीटर है। ठीक है, ईमीटर पर 0 है, और यहाँ है बेस। ठीक है, बेस पर देखें तो यहाँ 0, ये देखें यहाँ दिखा रहा है 20 वोल्टेज की रेंज में करते हैं तब कोई मिली वोल्ट शो करता है। तो यहाँ मिली वोल्ट ही आते हैं, बहुत ही कम आते हैं। अगर 200 की रेंज में रखते हैं मीटर को तो कोई वोल्टेज है जो शो नहीं करते यहाँ पर। ठीक है, 20 वोल्टेज की रेंज में या फिर 2 वोल्ट की रेंज में रखना पड़ेगा आपको, अगर यहाँ बेस की आपको वोल्टेज नापनी है तो। ठीक है,
तो वाइसिंग वोल्टेज तो इस पर बहुत ही कम आ रहा है। ठीक है, दूसरे चैनल को देख लेते हैं। तो यहाँ देखते हैं 20 बेस पर वोल्टेज जो है यहाँ कलेक्टर पे आ रहे हैं 52 वोल्टेज। ठीक है, प्लस की वोल्टेज, माइनस की हमने दूसरे मॉडल में चेक करी थी और प्लस की यहाँ आ रही है। ठीक है, तो वोल्टेज दोनों हैं जो बोर्ड से सही आ रही हैं। अभी चेक करते हैं ई मीटर और बेस पर वोल्टेज, देखें कितने आने हैं। यहाँ 2 वोल्ट की रेंज में करते हैं मल्टीमीटर को, तो देखते हैं वोल्टेज 0.3 आ रहा है। ठीक है, 0.3 आ रहा है, इतना ही होना चाहिए यहाँ पर 0.3। ठीक है, तो ये 3 के आसपास जो है उस पर भी आ रहा था। तो अभी जो है हम एम्पलीफायर को स्पीकर लगा के चेक कर लेते हैं कि इसमें आवाज़ आ रही कि नहीं आ रही। ठीक है, तो वोल्टेज एक चैनल के तो ठीक है, दूसरे के देखेंगे। तो ये हो गया प्रोटेक्शन से बाहर। ठीक है, और अभी देखें इसके अंदर सिग्नल आ रहा है। ठीक है, सिग्नल आ रहा है बट आवाज़ नहीं आ रही स्पीकर में। तो ये देखिए सिग्नल तो सही से आ रहा है बट आवाज़ नहीं आ रही। और इस 2 नंबर चैनल को देखें तो इसमें भी कुछ सिग्नल नहीं आ रहा, जबकि ये एम्पलीफायर है ये मोनो मोड पे है, एक ही इनपुट पर दोनों वॉल्यूम काम करनी चाहिए थे। तो देखें इसमें हमने 1 नंबर लगा रखा है बट इसके अंदर जो है आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, ए साइड का चैनल है जो हमने लगा रखा है। ठीक है, तो स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है। तो अभी जो है हम देखेंगे इस मॉड्यूल को, तो मॉड्यूल में दिक्कत होना चाहिए अभी। तो देखते हैं मॉड्यूल को, शायद यहाँ रिले में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस मॉड्यूल को बाहर निकाल लेते हैं और फिर देखते हैं इस मॉड्यूल में क्या दिक्कत है। तो ये मॉड्यूल को हमने निकाल लिया है बाहर, और अभी देखें इसके अंदर पार्ट्स वगैरह तो सभी सही है, क्योंकि इसकी वाइसिंग वोल्टेज सही थी, बेस वोल्टेज है इस पर सही आ रही थी, और लेवल भी आ रहा है। उस कंडीशन में जो है इसमें आवाज़ आना चाहिए, पर इसमें आवाज़ नहीं आ रहा। तो इस कंडीशन में है जो ज़्यादातर है ये रिले होती है, ये रिले ख़राब होती है ज़्यादातर इसके अंदर। ठीक है, तो इसे रिले को अपने रिप्लेस करके देखेंगे, इसमें रिले का होना चाहिए। तो देख सकते हैं इसमें सप्लाई है जो, या तो इसमें सप्लाई नहीं मिले रिले को तब ऐसी कंडीशन आ सकती है, बट रिले में आवाज़ आ रही है, ऑन ऑफ रिले हो रही है। जैसे रिले में कट आउट करती है उस टाइम जब आवाज़ आती है वो आवाज़ उसमें आ रही है, पर आवाज़ नहीं आ रही स्पीकर में। तो यहाँ देखें तो शायद हो सकता है रिले का ट्रैक कई बार जल जाता है, उस कंडीशन में भी ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ से तो हमें कुछ नहीं दिख रहा, तो इस मॉड्यूल को खोलना ही पड़ेगा, मेन बात यह है इसकी। तो इसको खोल के और इसकी जो है रिले को देख लेते हैं, अगर ट्रैक सही हुआ तो हम रिले को चेंज कर देंगे। ठीक है, चलिए कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसके अंदर रिले चेंज कर दी है। मॉड्यूल को जो पूरा खोलने के बाद जो है ये रिले को बाहर निकाला, और उसके बाद जो है हमने ये न्यू फ्रेश रिले लगा दी है, और पुरानी जो रिले थी देख सकते हैं ये हमने ये निकाल दी है। ये 24 वोल्ट है रिले। ठीक है, तो देखें ये इसमें ब्लैक कलर की लगी थी, दोनों सेम ही लगी थी पहले। तो एक हमने ये चेंज कर दी है, वाइट कलर की इसके अंदर डाल दी, वाइट कलर की है जो इसके अंदर डाल दी है। और अभी करते हैं इसको ऑन, और फिर देखते हैं इसमें अभी भी ऑडियो आ रहा है कि नहीं आ रहा। अभी ये ऑन हो चुका है और ये प्रोटेक्शन से बाहर आ चुका है, और अभी आएगा सिग्नल। इसका सिग्नल बिल्कुल स्लोली आता है। तो ये देखिए इसके अंदर ऑडियो आ रहा है। ठीक है, ऑडियो परफेक्ट, ऑडियो सही से आ रहा है, परफेक्ट। तो ये है दोस्तों 1 नंबर मॉड्यूल है जिसका ओके है, परफेक्ट बज रहा है। अभी जो है इसे 2 नंबर में जो सिग्नल नहीं आ रहा, एक तो ये प्रॉब्लम है 2 नंबर चैनल की। ठीक है, तो 2 नंबर चैनल को भी हम देखेंगे। ठीक है, तो 1 नंबर चैनल हो चुका है रेडी। अभी क्या करना है देखें दोस्तों, ये 2 नंबर मॉड्यूल है। ठीक है,
तो मॉड्यूल में प्रॉब्लम हो सकती है। अब ये 1 नंबर मॉड्यूल सही है, तो हम इसमें कैसे पता करें कि इस IF बोर्ड में प्रॉब्लम है या फिर मॉड्यूल में प्रॉब्लम है। ठीक है, तो एक वीडियो हमने पहले डाला था, उसमें आपको दिखाया गया था कि किस तरह आपको क्या करना है। ठीक है, एक तरीका तो वो होता है और इस IF बोर्ड को चेक करने का कि प्रॉब्लम किस में है। तो हम इस 1 नंबर मॉड्यूल को हटाएंगे और यहाँ 2 नंबर मॉड्यूल को इसकी जगह लगाएंगे 1 नंबर मॉड्यूल की जगह। ठीक है, तो ये साइड का चैनल है वो सही था। ठीक है, अभी 2 नंबर चैनल को हमने लगा दिया है 1 नंबर चैनल की जगह। ठीक है, देख सकते हैं ये हमने लगा दिया है 2 नंबर मॉड्यूल को 1 नंबर की साइड में। ठीक है, एक तरीका ये है, यहाँ से भी आपने चेक कर सकते हैं कि मॉड्यूल में प्रॉब्लम है या फिर इस IF बोर्ड में प्रॉब्लम है। ठीक है, तो जो प्रॉब्लम होगी वो सामने आ जाएगी। ठीक है, तो मॉड्यूल कंफर्म हो जाएगा कि ये सही है या नहीं है। ठीक है, तो ये जैक वगैरह हमने सभी निकाल दिए थे। तो अभी हम चेक कर लेते हैं कि मॉड्यूल है जो हमारा ओके है या नहीं है। ठीक है, तो ये हो चुका है ऑन और अभी हो चुका है एक्टिव मोड पर। तो ये देखिए, तो ये 2 नंबर मॉड्यूल सही बज रहा है। 2 नंबर मॉड्यूल है जो सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऑडियो आ रहा है, मतलब ये कंफर्म है कि ये मॉड्यूल है जो एकदम ओके है। अभी जो प्रॉब्लम होगी या तो ये इनपुट सेक्शन है, यहाँ से वॉल्यूम की प्रॉब्लम हो सकती है या फिर है जो IF बोर्ड की प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो इस IF बोर्ड को खोलेंगे अपने और इसमें देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। ज़्यादातर इसमें ICs का प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ देखिए, इसमें वॉल्यूम इसका सही था, हमने इसमें चेक किया तो ये IC हमें लगी डाउट, तो हमने ये 5532 IC जो है चेंज करी है इसके अंदर, 5532 JRC। ठीक है, और उसके बाद भी है जो साउंड नहीं आया। ठीक है, तो उसके बाद जो हमने एक इसका ये दूसरा IC है जो ये देखिए, ये हमने चेंज किया था, इसमें निकाला था IC 5532 और ये दूसरी IC चेंज करी है हमने TL084। ठीक है, TL084। तो इस IC को चेंज करने के बाद है जो ऑडियो आ चुकी थी। ठीक है, ये देख सकते हैं इस IC में है प्रॉब्लम। तो इस IC की वजह से जो है ऑडियो नहीं आ रही थी। ठीक है, उसमें 2 ICयाँ लगी है इस IF बोर्ड के अंदर, 1 नंबर चैनल में और 2 नंबर चैनल में। ठीक है, और एक जो ये इसका सेलेक्टर स्विच है ब्रिज स्टीरियो मोनो के लिए जो दिया होता है, ये स्विच था जो जाम था, सही से स्टीरियो मोनो जो ब्रिज नहीं हो पा रहा था, इसलिए हमने इसको चेंज कर दिया। ठीक है, तो स्विच वैसे पहले वाला भी सही था, बस वो थोड़ा सा जाम था। ठीक है, और ये IC हमने इसके अंदर चेंज कर दी है TL084। ठीक है, तो हमने इसकी जगह लगाई है TL074। TL084 और 74 जो है सेम ही IC है, आप एक दूसरे की जगह लगा सकते हो, सेम ही वर्क करती है। और एक हमने इसमें 5532 चेंज करी है और एक ये सेलेक्टर स्विच, तो 3 आइटम हमने इसके अंदर चेंज कर दी है। तो IC चेंज करने पर है जो ऑडियो आ चुकी थी, एक बार फिर से हम चेक करवा देते हैं आपको। ठीक है, तो इसमें 1 नंबर और 2 नंबर चैनल के लिए जो है अलग अलग ICयाँ दे रखी है इसके अंदर। ठीक है, अगर एक चैनल में दिक्कत हो तो आप एक की चेंज करके देख लें, अगर 2 में प्रॉब्लम आ रही हो तो 2 नंबर चैनल की ICs चेंज करके देख सकते हैं। ठीक है, अभी हमने इसको कर लिया है ऑन और अभी ये हो चुका है एक्टिव मोड पे। ठीक है, अभी ये प्रोटेक्शन से बाहर है और अभी देखते हैं इसके अंदर ऑडियो चेक करवा देते हैं आपको। ऑडियो आ रहा है, सही से वर्क कर रहा है। तो इसमें दोस्तों मेन IC की ही प्रॉब्लम थी, तो IC की वजह से है जो ऑडियो नहीं आ रही थी 2 नंबर चैनल में। ठीक है, अभी परफेक्ट बज रहा है। तो इसमें मेन तो IC ही प्रॉब्लम थी इसके अंदर, जो हमने चेंज कर दी TL084। ठीक है, और यहाँ देखें तो जो कैपेसिटर लगाए गए थे इनको हमने जो है ग्लू गन से चिपका दिया है अच्छी तरह से। अब आप भी ऐसा ही करें कि इन कैपेसिटरों को है जो अच्छे से चिपका दें, ये हिले डुले ना, कोशिश यही रखें हम। और इसमें यहाँ देखें तो हमने इस पर सभी जितने भी जैक लगे हैं इनको सभी को ग्लू गन से चिपका दिया है। ठीक है, तो ये 1 नंबर मॉड्यूल पहले रेडी था। ठीक है, हमने इसको फिर से यहाँ पर फिटिंग कर दिया है। ठीक है,
तो 1 नंबर और 2 नंबर चैनल जो है मॉड्यूल सही से वर्क कर रहे हैं। ठीक है, अभी बारी है इन पे वोल्टेज चेक करवा देते हैं। इन दोनों मॉड्यूल के एक पर हमने कर लिए थे चेक और दूसरे पर आपको वोल्टेज जो है अच्छे से एक बार और चेक करवा देते हैं। तो मेन प्रॉब्लम इसमें 2 नंबर चैनल में वॉइसिंग की थी, जो हल्की फुल्की कम आ रही थी। तो अभी देखें इसमें अभी देख सकते हैं इन दोनों चैनल में है जो ऑडियो आ रही है, बराबर आ रही है। अभी स्पीकर चेंज करके और दिखाते थे 2 नंबर चैनल में ऑडियो। तो ये देखिए 2 नंबर चैनल भी सही से वर्क कर रहा है। तो दोनों में जो है आवाज़ आ चुकी है। इसमें मेन प्रॉब्लम थी जो IF बोर्ड में प्रॉब्लम थी, और 1 नंबर मॉड्यूल में जो थी रिले की थी, और 2 नंबर में थी जो मॉड्यूल ओके था, बट इसके IF बोर्ड के अंदर प्रॉब्लम थी, उस वजह से जो ऑडियो नहीं आ रही थी। अभी हम करवा देते हैं 2 नंबर चैनल है जो उसका वॉइसिंग वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि कितना सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। 1 नंबर में हमने पहले कंफर्म कर लिया था, सही थे उसके। अभी बारी है 2 नंबर मॉड्यूल में है जो वोल्टेज चेक कर लेते हैं आपको। ठीक है, तो मल्टीमीटर को हमने स्पीकर ग्राउंड से कर लिया है कनेक्ट, और अभी चेक कर लेते हैं इस पर वोल्टेज कितने आ रहे हैं। तो अभी देखें कलेक्टर पर हैं माइनस के 50 वोल्टेज के आसपास। ठीक है, और इसका यहाँ देखें तो बेस वोल्टेज है जो कितना आ रहा है, तो ये देखिए 0.3 आ रहा है। ठीक है, और यहाँ चेक करें तो अपने यहाँ देखें 50 वोल्टेज हैं, और सेंटर वाले पिन पे देखें तो 102 वोल्टेज है। ठीक है, तो वोल्टेज तीनों पिनों पर सेम है। हाई रेल और मिड रेल है जो एकदम ओके है। ठीक है, यही सेम वोल्टेज है जो इस 1 नंबर मॉड्यूल में रहेगा। तो यहाँ देखिए कलेक्टर पर इसके है 51 वोल्टेज, तो एक आधा वोल्टेज के आसपास चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बट वॉइसिंग वोल्टेज है जो सही होनी चाहिए आपकी एक्यूरेट, तभी ये एम्पलीफायर चलता है। ठीक है, हाई रेल में भी देख सकते हैं ये 102 वोल्टेज प्लस के हैं, दूसरी साइड हमने चेक करवाए थे वो माइनस के हैं। तो ये वोल्टेज हैं जो एक मॉड्यूल के दोनों तरफ है, यानी प्लस और माइनस के वोल्टेज सेम होना चाहिए। तो आपका एम्पलीफायर है जो परफेक्ट बजेगा, सही बजेगा, कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।